सब्सक्राइब करें मेरे चैनल मोमन फेरोट्स बर्ड्स को और दबाइए इस बेल आइकन को ताकि आपको मिले हमारी वीडियो सबसे पहले। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज आपको अपने कॉकटेल की प्रोग्रेस दिखानी है। माशाल्लाह मेरे पास एक पेयर है, इनोफाइट का मेल है और क्रीम की फीमेल है। इसके साथ एक और चारकोल की एक्स्ट्रा मेल है। और आज आपको इनकी प्रोग्रेस दिखाते हैं, चेक करते हैं इसके बॉक्स। चलो माशाल्लाह पेयर ने आना जाना स्टार्ट कर दिया है। अभी तक ये ले नहीं किए, इंशाल्लाह कुछ दिनों में इनके एग आ जाएंगे। इसके अलावा मेरे पास एक और पेयर है, क्रीम का पर्ल की फीमेल है और क्रीम का मेल है। ये भी मेरा न्यू पेयर है, मैंने नया पेयर ख़रीदा है माशाल्लाह से। इसको भी चेक कराते हैं आपका बॉक्स। इसमें पेयर ने भी आना जाना स्टार्ट कर दिया माशाल्लाह बॉक्स में। अभी तक अंडे नहीं आए, इंशाल्लाह बहुत जल्दी इनके भी अंडे आ जाएंगे। इनकी भी क्रॉसिंग शुरू हो गई। इसके अलावा मेरे पास एक और पेयर है, ये चारकोल का मेल है और क्रीम की फीमेल है। पेयर एग्रेसिव हो रहे हैं। चलो चेक करते हैं, इनका भी बॉक्स चेक करते हैं। माशाल्लाह से इसके 4 अंडे आ चुके हैं। 4 अंडे मैंने चेक किए माशाल्लाह, चारों के चारों फर्टाइल हैं। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। फ़ी अमान अल्लाह, अल्लाह निगहबान।